हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं एज इन्फॉर्मर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको जो है एक रिव्यू और टेस्ट जो है आपको मैं बताने वाला हूं। चूँकि क्या है कि मैंने अपना माइक्रोफोन जो है थोड़ा सा चेंज किया है। इससे पहले जो मैं माइक्रोफोन यूज करता था वो था दोस्तों सैमसंग गो था, लेकिन अभी जो मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ इस माइक्रोफोन से कर रहा हूँ और ये है दोस्तों बोया का M1 माइक्रोफोन। ये मैंने अमेजन से ऑर्डर किया, इसके बाद आज मैं लिया हूँ, आज आया है। इसके बाद मैं सोचा कि नहीं, एक वीडियो बना करके सेपरेट आप लोगों के सामने मैं दिखाऊँ कि अगर इस माइक्रोफोन से मैं ऑडियो रिकॉर्ड करता हूँ अपने वीडियो में तो इसका जो है आवाज़ कैसा है। आवाज़ अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आगे का जो नेक्स्ट वीडियो होगा वो कंटिन्यू इसी माइक्रोफोन से मैं वीडियो बनाऊंगा। देखिए, ये माइक्रोफोन का फ़ायदा सबसे ज़्यादा ये है कि इसको मैं DSLR में भी कनेक्ट कर सकता हूँ, इसको स्मार्टफोन में भी इस्तेमाल कर सकता हूँ और इसको जो है PC से भी मैं रिकॉर्ड कर सकता हूँ। लेकिन सैमसंग गो में क्या था कि आपको जो है ईजी गोइंग अगर काम करना है तो ऐसे में वो USB था, USB माइक्रोफोन है तो आपको जो है PC के लिए सबसे बढ़िया है। लेकिन मैं क्या है कि मैं अब ये प्लानिंग कर रहा हूँ कि आने वाले समय में थोड़ा सा कहीं कहीं और मैं ट्रैवल करते रहता हूँ तो ऐसे में वहाँ पे भी वीडियो रिकॉर्ड कर सकूँ। इसके लिए स्मार्टफोन से अगर रिकॉर्ड करूँगा तो फिर जो है एक्सटर्नल माइक्रोफोन तो चाहिए था, तो मैं इसको ऑर्डर किया हूँ। इसका जो साउंड टेस्ट जो इस वीडियो में जो आवाज़ सुन रहे हैं इसी से आपको पता चल रहा होगा कि इसका साउंड टेस्ट जो है, साउंड का क्वालिटी क्या है। और मैं आपको बता देता हूँ, थोड़ा सा आप जो साउंड का क्वालिटी इन्हेंस और कर सकते हैं अगर आप PC में रिकॉर्ड करते हैं तो थोड़ा सा सेटिंग चेंज करके। इसमें क्या है कि इसमें ऑप्शन रहता है यहाँ पे कि आप देख लीजिए, यहाँ पे जो है ऑप्शन है कि आप जो स्मार्टफोन या कैमरा जो है इसके लिए जो है अगर आप DSLR में इस्तेमाल कर रहे हैं तो दोनों के लिए मोड है, वहाँ पे चेंज कर सकते हैं और इसके बाद जो है आप जो है साउंड को रिकॉर्ड कर सकते हैं। इस माइक्रोफोन का अनबॉक्सिंग बनाने की ज़रूरत मुझे नहीं लगी। रीज़न ये है कि बहुत सारे जो है वीडियो अनबॉक्सिंग का अवेलेबल है और लोग जो पसंद भी अनबॉक्सिंग का उतना ज़्यादा नहीं करते हैं। अगर आपको अनबॉक्सिंग का वीडियो चाहिए तो ये भी लिख दीजिए कि हाँ अनबॉक्सिंग का वीडियो चाहिए, मैं उसका वीडियो बना दूंगा। वीडियो जो है ऑलरेडी रिकॉर्ड करके रखा हुआ हूँ लेकिन मैं इसको अपलोड नहीं किया था। एनीवे, मेनली तो जो है कि इसका जो है साउंड की बात थी कि इसका साउंड एक्चुअली में कैसा आता है। ये जो है ओमनी डायरेक्शनल जो है माइक्रोफोन है, चारों साइड का जो है रिकॉर्ड करता है। मतलब ये है कि मैं इधर मुँह घुमाऊँ, इधर घुमाऊँ, किधर भी घुमाऊँ, साउंड जो है अच्छे से रिकॉर्ड होगा। लेकिन सैमसंग गो में ये था कि नहीं, आपके सामने में माइक्रोफोन है तभी आप अच्छे से साउंड रिकॉर्ड कर सकते हैं। अगर थोड़ा सा भी इधर उधर मूव करते हैं तो फिर वहाँ पे क्या होगा कि अच्छे से साउंड रिकॉर्ड नहीं होगा। अब तो आपको समझ में आ गया कि इस साउंड का क्वालिटी क्या है। इस साउंड से जो है आपको आने वाले वीडियो चाहिए या नहीं चाहिए, ये आप पे डिपेंड है। आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी पता चले कि ये माइक्रोफोन जो है बहुत ही सस्ता है। अमेजन पे आप इसको ले सकते हैं, 1000-1200 रुपया में आपको अवेलेबल है अभी। और अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।